hello missing regam silok notun video so apun kompas udu mo silok dung hemaji town job hemaji town se aipak ko aido ko print da unda tisal lo print da unda glass ko print da unda tulo 3D photo print da oda computer ka 3D printing photo print see and the deck ko mane printing da no पेंटिंग लाए सब गिला सब सिलो से दादा दुकान चलो वीडियो में बनाइए फर्स्ट टाइम सिलो का वीडियो में फर्स्ट बोलोगे और कापू मेन काइन चुबिला वीडियो से लुम्बुर लोआ दागम सो फर्स्ट टाइम आपके वीडियो से आपको काइन मेन चुबिला सो थैंक यू सो मच इन वीडियो से काइन माने प्रिंटर ग्लास युवा हम उसका माने दुकान चलो कापड़ वीडियो से बारू ऑल डिटेल्स जो कि है $79.99 का जो कि अप्रॉक्स होगा 6,300। बाकी आप ईयरली और मंथली प्लान चूज कर सकते हैं। वैसे मुझे लगता है कि 90% लोग जो हैं वो यहाँ पे और उसके बाद मैं फिलहाल के लिए अपने आप को बताना चाहूँगा कि आप बोतल बट हाँ बाद में आपको लगता है कि आपको बहुत सारे और टाइटल्स वगैरह टैबलेट्स वगैरह की ज़रूरत है डिफॉल्ट में आपको काफ़ी सारी फैमिली लगता है कि मुझे और ज़रूरत है तो आप इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं उसके बाद सभी चार्ज तो फिलहाल हम लोग क्या करेंगे नॉर्मली आप करते हैं होगा तो आप सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे ये आपको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास दो प्रोडक्ट है इसका जो प्राइस है 6,300 और दूसरा यहाँ पे हमारे पास डाउनलोड लोकेशन है। समटाइम क्या होता है कि हम डाउनलोड करके नहीं रख पाते हैं और एक्सपायर हो जाता है कुछ दिनों में तो आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं वैसे आप डिसेबल कर सकते हैं इससे कोई खास फर्क नहीं है। हमारा 6,300 अब यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है और इसी से आप लॉगिन करके बेसिकली नेक्स्ट यहाँ पे पेमेंट मेथड है आपका इंडियन पेमेंट मेथड सभी ऑप्शन यूज करेंगे तो सबसे इजी है एंड देन आप इसमें ये बोल रहा है ये मोबाइल में कवर में पिन होता है ना ये फिलहाल के लिए भाई अभी फ्री डाउनलोड के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करूँगा और डाउनलोड करने के बाद मैं आपको इंस्टॉल कर लेना। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल किया हुआ है और किस तरीके से हम लोग जो है वो न्यू स्टिल है ये इस चैप्टर में हम लोग जो है वो न्यू जब भी हम लोग किसी नए वीडियो के ऊपर जो है वो वर्क स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहला काम हमें एक न्यू प्रोजेक्ट आपने सेव किया या कैसे डाउनलोड किया है यहाँ से जो है वो अब जब भी आप वीडियो बनाना चाहते हैं अगर आप एक नॉर्मल वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं जैसे वीडियो आप देख रहे हैं तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो चूज करेंगे वाइड एस्पेक्ट। यहाँ पे एक्चुअली हमारे पास काफी सारे ऑप्शन हैं स्क्वायर वीडियो सिंपल अगर आपको रील्स या फिर शॉर्ट्स बनाने हैं तो उसके लिए यहाँ पे हमारे पास पोर्ट्रेट ऑप्शन है जो कि है 9:16। तो नॉर्मल वीडियो क्रिएट करना है यूट्यूब के लिए या फिर सोशल मीडिया के लिए 16:9 हम लोग यूज करेंगे और अगर आपको स्क्वायर वीडियो बनाना है तो 1:1 का एस्पेक्ट रेशियो यूज करेंगे। Hello guys, t-shirt loin print dak any photo print dak nok ke photo print dak odok koi dak print dak Meet Pora 11, the video editor that can do more. Solo guys, photo ka print dak no mane okkar birthday ka Hello guys, kanggo to ada guluk dada be try gel kangka bitung nok ke mane फोटो प्रिंट लाए एनी फोटो प्रिंट लाए नोक फोटो प्रिंट गेल ओका बर्थडे गिफ्ट भी लाए ओका एकदम सीन माने हैप्पी बर्थडे ओका इलेग लाए ओका नोक फोटो इलेग लाए मुलुक दादा माने ट्राई ला कांका भी दूं नो जदी इले दांगलो टेंशन मना कामा चली लाए सब मिसिंग ये फोटोन कटा सो गाइस फोटोन कटा रे अकोड इलेग लाए नोक टेंशन बनाम कामा ट्राई ला कांका भी दूं मुलुक दादा बे बारो मोबाइल बाइक स्टिकर कटिंग मोबाइल बाइक स्टिकर आपके भी लाए सोलो टेंशन बनाओ का हमी नाथ को मालिक लाए माने एनी